अगर खर्राटों की वजह से नींद डिस्टर्ब हो रही है तो इसे इग्नोर ना करें। खर्राटे या स्नोरिंग तब होती है जब एयर फ्लो ब्लॉक हो जाता है आपके सोने के दौरान और थ्रोट के टिश्यू वाइब्रेट करने लगते हैं। क्या आपको भी रात में सोते वक्त जोर जोर से खर्राटे आते हैं? तो चिंता की कोई बात नहीं है। जानते हैं कि इनके होम्योपैथिक मेडिसिन क्या होती हैं। एंटोमटार्ट 30, कॉस्टिकम 30, चाइना 30। ये सारी मेडिसिन को आप मिक्स करके दिन में 3 बार लगातार 2-2 बूंद लीजिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आए। चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।